हाय गाइस, वेलकम टू ऑलिव बोर्ड। मैं सौरभ, आप सभी लोगों का साइंस फैकल्टी। और आज अपन थोड़ा सा एक इम्पॉर्टेंट बात करने वाले हैं। हालांकि मैंने एक वीडियो बनाई थी जहाँ पे मैंने आपको ये बताया था कि किन लेवल पे टाइपिंग होगी, है ना। और मैंने थोड़ा सा टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन दी थी, लेकिन आज मैंने उस वीडियो में जो कवर नहीं किया था वो सारी बातें भी आज मैं कवर करने वाला हूँ कि एरर कितने परसेंट की एक्सेप्ट की जाएगी, है ना। अगर आप कितनी एरर करते हैं तो उसके बाद आप फेल हो जाएंगे टाइपिंग टेस्ट में। बैक स्पेस चलेगा कि नहीं, स्ट्रोक और स्पीड कितनी होनी चाहिए, क्या मतलब है स्ट्रोक का और क्या मतलब है वर्ड्स का, है ना। दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है, सारी चीज़ों पे अपन बात करने वाले हैं, ठीक है। और एरर वगैरह कितनी होने वाली है, सारी चीज़ों पे। आपको पता है पे लेवल 4 और पे लेवल 6 का सीबीटी 2 का एग्ज़ाम 9 और 10 मई को शेड्यूल्ड है। तो 9 और 10 मई को होगा, है ना। बहुत ही कम दिन बचे हैं आपके पास, तो ये सही मौका है आपके पास अपने एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने का ऑलिव बोर्ड के साथ। अगर आप ऑलिव बोर्ड मॉक्स प्रेफर करते हैं, सबसे शानदार अगर कंटेंट कहीं भी पूरे प्लेटफॉर्म में मिलता है तो वो ऑलिव बोर्ड के मॉक्स में मिलता है। आप इनको जरूर प्रेफर करें। और इन मॉक्स में सबसे ज़्यादा छूट के लिए, सबसे ज़्यादा ग्रेटेस्ट डिस्काउंट के लिए आप कोड यूज़ करिए सौरभ का। और ये कोड इस्तेमाल करने पर आपको सबसे ज़्यादा यहाँ पे डिस्काउंट मिल जाएगा ऑलिव बोर्ड मॉक्स में। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहली चीज मैंने लास्ट वीडियो में भी बताई थी, केवल आपकी लेवल 2 और लेवल 5 की जो आपकी पोस्ट है उनमें ही केवल टाइपिंग टेस्ट होनी है, ठीक है। और बाकी किसी भी लेवल पे टाइपिंग टेस्ट नहीं है। पहली चीज तो ये आप क्लियर करिए। अगर मैं पोस्ट की बात करूं तो जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, अकाउंट्स क्लर्क कम टाइपिस्ट, जूनियर टाइम कीपर। तो दो में तो ऑलरेडी टाइपिस्ट शब्द ही लिखा हुआ है जो कि लेवल 2 की आपकी जॉब है। और लेवल 2 में ही एक और पोस्ट है जूनियर टाइम कीपर। तो ये तीनों आपकी टाइपिंग वाली पोस्ट है, इसके अलावा कोई भी टाइपिंग पोस्ट नहीं है। और आपकी इसी तरह से जो लेवल 5 है, लेवल 5 में गुड्स गार्ड आपकी टाइपिंग वाली नहीं है। सीनियर कॉमर्शियल कम टिकट सॉरी सीनियर कॉमर्शियल कम टिकट क्लर्क भी आपकी टाइपिंग वाली पोस्ट नहीं है। सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, जूनियर अकाउंट्स असिस्टेंट कम टाइपिस्ट, सीनियर टाइम कीपर। जो वहाँ पे जूनियर टाइम कीपर था वो लेवल 5 में सीनियर टाइम कीपर हो गया। और ये आपके ये भी तीन पोस्ट जो हैं, 4, 5 और 6 टाइपिंग वाली पोस्ट आपकी हैं। क्लियर है। तो ये बात याद रखिएगा, टोटल आपकी 6 ऐसी पोस्ट हैं जो कि टाइपिंग आपकी हैं, है ना। टोटल 6 पोस्ट आपकी टाइपिंग वाली पोस्ट हैं। अब आप ये मत कहना कि आप में से बहुत सारे लोग स्टेशन मास्टर की कट ऑफ क्लियर किए हो तो आप स्टेशन मास्टर ही बनने वाले हो। ऐसा नहीं है। ट्रैफिक असिस्टेंट की जैसे पोस्ट हो गई, लेवल 4 में ट्रैफिक असिस्टेंट बनोगे और स्टेशन मास्टर लेवल 6 में बनोगे जो अभी एग्जाम है। लेकिन दोनों ही में, दोनों पोस्ट में, लेवल 4 और लेवल 6 दोनों में एप्टीट्यूड टेस्ट आपका होता है, साइको टेस्ट जिसे कहते हैं, है ना। और अगर आप एप्टीट्यूड टेस्ट में फेल कर जाते हो ना, तो अगर आप एप्टीट्यूड टेस्ट में फेल कर जाते हो तो फिर आपको स्टेशन मास्टर या ट्रैफिक असिस्टेंट तो नहीं मिलेगा, लेकिन आपको एलिजिबल कर दिया जाएगा टाइपिंग टेस्ट वाली पोस्ट के लिए। तो आप अगर टाइपिंग क्लियर कर लेते हो तो आप भले स्टेशन मास्टर ना बनो, लेकिन इन पोस्ट में कोई पोस्ट आप ले सकते हो, ठीक है। तो ये मत सोचना कि टाइपिंग तुम्हें नहीं सीखनी है। जब तुम्हारा पेपर हो जाए तो उसके बाद टाइपिंग तुम्हें प्रैक्टिस करनी है। लास्ट में आपको ये चीज तो बेसिक सी चीज है कि अगर आपको टाइपिंग का देखना है तो यहाँ पे बाकी सारी डिटेल लिखी है आपके नोटिस में, है ना। जो आपका एनेक्स्चर 5th का ई पार्ट है उसमें 13.4 में जो टाइपिंग स्किल टेस्ट से रिगार्डिंग आपकी जो डिटेल्स है वहां पे ये दिया है कि कैंडिडेट को 30 वर्ड पर मिनट इंग्लिश की स्पीड होनी चाहिए टाइपिंग की, और 25 वर्ड पर मिनट हिंदी की टाइपिंग की स्पीड होनी चाहिए। इंग्लिश में स्टैंडर्ड आपका फॉन्ट साइज रहेगा 12 का। और जो आपका हिंदी में आप लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं, वो लैंग्वेज या कृति देव और मंगल दोनों रहेगा। तो जिसमें भी आपको अच्छा हो टाइपिंग में, है ना, जो भी आपको पसंद हो टाइपिंग में, जिसमें भी आप फास्ट कर सकते हैं, कृति देव या मंगल, तो आप उसको सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। कुछ लोग वीडियोस बना तो रहे हैं लेकिन उन्हें खुद भी नहीं पता कि वो क्या बोल रहे हैं। कुछ मैंने एक आध दो वीडियो देखी जहाँ पे केवल ये बोला है कि मंगल टाइपिंग फॉन्ट रहेगा और बच्चे परेशान हो रहे हैं कमेंट सेक्शन में। बिल्कुल ऐसा नहीं है, कृति देव भी आपका रहेगा, मंगल देव कृति देव दोनों रहेगा, ठीक है। चलिए, तो ये बात याद रखिएगा। अच्छा, ये तो मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था। और यहाँ पे कंप्यूटर्स वगैरह आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे, सेंटर पे फैसिलिटी प्रोवाइड की जाएगी, ठीक है। और आपको केवल टेस्ट आपको जाके देना है। लेकिन अब टेस्ट में मेन चीज ये याद आती है, मैंने हिंदी और इंग्लिश दोनों नोटिस यहाँ पे लेके रखा है, तो जो हिंदी वाले बच्चे हैं वो हिंदी वाला स्क्रीनशॉट लेकर के पढ़ लेंगे अगर उनको इंग्लिश में कहीं पे दिक्कत आती है तो। मैं इंग्लिश से एक बार आपको समझा देता हूँ कि जो आपका टाइपिंग टेस्ट होगा उसमें 5% तक की मिस्टेक अलाउड रहेगी।
अब ये 5% की मिस्टेक किस तरह से काम करेगी उसको समझना ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, तो पहली चीज़ तो ये कि आपको जब शुरू में एग्जाम में जाएंगे तो 2 मिनट का पहले वार्म अप दिया जाएगा। ठीक है, 2 मिनट का जो आपका होगा वो वार्म अप सेशन होगा। ठीक है, जिसमें कि आप प्रैक्टिस कर लेंगे, है ना। 2 मिनट आपको प्रैक्टिस, एक सेट दिया जाएगा 2 मिनट का टाइपिंग वाला। उसमें कुछ शब्द आपको बस प्रैक्टिस कर लेना कि हाँ आपके हाथ जल्दी से सेट हो जाए थोड़ा कीबोर्ड में, और अब आप रेडी हैं टेस्ट के लिए। तो 2 मिनट एक प्रैक्टिस सेट होगा जिसका इवेल्युएशन नहीं होता। फिर इसके बाद जो मेन टाइपिंग टेस्ट है वो आपका 10 मिनट का होने वाला है। कितने मिनट का होगा? 10 मिनट। अब इसमें टोटल, यहाँ पे थोड़ा सा वर्ड छुपे हुए हैं, टोटल स्ट्रोक्स टाइप्ड जो हैं वो 1600 हैं। 1600 स्ट्रोक्स टाइप्ड का क्या मतलब है? डिप्रेशन, यानी कितने बार आप की डिप्रेशन दबाते हैं, है ना। यानी कि अगर आपने एक की को दबाया ना तो वो 1 डिप्रेशन कहलाता है। अगर आपने ए को दबा दिया वो 1 डिप्रेशन हो गया। आपने जी, एच, आई किसी भी एक लेटर को दबाया वो डिप्रेशन कहलाता है। तो टोटल डिप्रेशन आपके कितने होने चाहिए इस 10 मिनट में? 1600 होने चाहिए। हाँ, आपको वर्ड्स की अगर बात करें कि कितने वर्ड्स टाइप्ड हैं, तो 320 वर्ड्स टाइप्ड होने चाहिए। यहाँ पे लिखा है 1 वर्ड इज इक्वल टू 5 स्ट्रोक। जो एक वर्ड है, सॉरी, वो 5 स्ट्रोक्स से मिलके बनेगा। यानी अगर 5 बार आप जब आप की प्रेस कर देंगे, तब 5 बार जब की प्रेस करेंगे तो ये आपका माना जाएगा एक वर्ड के बराबर। ऐसा नहीं है कि आप इज लिख दिए या इन लिख दिए या द लिख दिए तो ये आपका एक वर्ड में काउंट नहीं होने वाला है। एक वर्ड में काउंट नहीं होगा। ये काउंट ऐसे होगा, इज, इन और टी, एच, है ना। यहां तक आपका 1 वर्ड काउंट होगा। आई एस, आई एन और टी, केवल यहां तक आपका ये 1 वर्ड काउंट होगा। समझ रहे हैं? तो 5 डिप्रेशन आपके एक शब्द काउंट होंगे। यानी कुल मिला के 10 मिनट में आपको 1600 डिप्रेशन दबाने हैं। 1600 डिप्रेशन का मतलब है कि 320 वर्ड। ठीक है, 320 वर्ड के करीब आपको वहां पे करने हैं। अच्छा देखिए, मान लीजिए कि आपने टोटल मिस्टेक कितनी करी। टोटल मिस्टेक मान लीजिए आपने 19 की करी। अब ये 19 क्या है? ये टोटल मिस्टेक आपकी क्या है? 19 ये वर्ड्स की मिस्टेक है। कितनी है ये आपकी? वर्ड्स की ये मिस्टेक है कि मान लीजिए 19 वर्ड्स आपने मिस्टेक किया, या 19 इंटू 5 कितना हो जाएगा? 95 डिप्रेशन की आपने मिस्टेक करी। 1600 में 95 डिप्रेशन की आपने मिस्टेक कर दी। तो क्या होगा? क्या आप बाहर हो जाएंगे? बात को समझिएगा। जो आपकी इग्नोरेबल, यहाँ पे सॉरी वर्ड छुप गए हैं, यहाँ पे इग्नोरेबल मिस्टेक है, यानी जिनको अनदेखा किया जाएगा, यानी कि जहां तक आपको माफी है, वो इग्नोरेबल मिस्टेक है 5% की, है ना। यानी कि 320 वर्ड का 5% कितना होता है? 1600 वर्ड। 320 वर्ड्स का 5% कितना होता है? 1600 वर्ड। यानी 16 वर्ड, सॉरी 1600 नहीं, माफ करिएगा। 320 का 5% 16, यानी 16 वर्ड तक तो आपको छूट है ना। 5% की यहाँ पे आपको छूट मिल जाएगी। लेकिन मान लीजिए आपने 19 वर्ड गलत करे, तो यहाँ पे आपकी नेट मिस्टेक फॉर इवेल्युएशन, यानी कितनी गलतियों को यहाँ पे आपको भुगतना पड़ेगा, उनका हर्जाना, है ना। उनका जो मिस्टेक है वो इवेल्युएट किया जाएगा। कितना? तीन वर्ड का। लेकिन ये 3 वर्ड केवल 3 वर्ड की तरह काम नहीं करेंगे। अब इनका घाटा बहुत है, क्योंकि 16 तक तो आपकी गलती नजरअंदाज हो गई, और आपने गलती कुछ 19 वर्ड की करी है। तो 3 वर्ड जो आपने ये एक्स्ट्रा गलत करे हैं, इनको 10 से गुणा करके आपकी गलती मानी जाएगी कि आपने 30 शब्द गलत करे हैं, और कुल शब्दों की संख्या से घटा दिए जाएंगे। यानी कि 320 कुल शब्द थे, और आपने 19 गलती करे, 16 तो आपके नजरअंदाज हो गए, लेकिन 3 आपके अब ऐसे गलतियां हैं जिनका हर्जाना भुगतना पड़ेगा, इवेल्युएशन में आएंगे वो। तो उन 3 वर्ड को 10 से गुणा करके 320 से घटाया जाएगा, और आपको कहा जाएगा कि 290 वर्ड आपने टाइप करे हैं करेक्ट, है ना। तो 290 शब्द आपने करेक्ट टाइप करे हैं। और अगर मान लीजिए आपने इंग्लिश में 290 वर्ड टाइप करे हैं, यानी कि आपने गलती किया, सब कुछ कैलकुलेट करने के बाद 290 वर्ड आ रहा है, तो उस वक्त आप एग्जाम से समझ लीजिए टाइपिंग टेस्ट आप फेल कर गए हैं। क्यों? क्योंकि 9th पॉइंट पढ़िए, द ट्रांसक्रिप्ट्स ऑफ दोज कैंडिडेट who do not type out of 300 words in English, ठीक है, और 250 words in Hindi in the prescribed time will not be evaluated। यानी कि अगर आपकी गलतियों के बाद आपकी शब्द संख्या 300 शब्दों से नीचे चली गई है, या 250 शब्दों से नीचे हिंदी में चली गई है, तो उस वक्त आपका जो भी इवेल्युएशन है
वो नहीं किया जाएगा, है ना, उस वक्त इवेल्युएशन नहीं किया जाएगा। तो गलती नहीं करनी है ना। आपको 5% तक की ही जो गलती है उसको इग्नोर किया जाएगा। 5% से ज्यादा की गलती हो जाने पर हर जाना बहुत बड़ा भुगतना पड़ेगा, आप टाइपिंग टेस्ट अपना फेल कर जाएंगे। ठीक है, तो ये बात मेरी ध्यान रखना, मैंने बहुत अच्छे से आपको समझा दिया है। तो प्रैक्टिस करिए, 1600 डिप्रेशन की प्रैक्टिस करनी है, कोई बैक स्पेस आपको नहीं मिलेगा। एक बार अगर जो गलती हो गई तो वो गलती हो गई, आप बैक स्पेस दबा करके पीछे नहीं जा सकते हैं। तो ये सारी बातों का ध्यान रखिएगा। टाइपिंग स्पीड की जो स्पीड है वो बहुत कम दी गई है, 30 वर्ड इंग्लिश में पर मिनट, है ना। 30 वर्ड्स पर मिनट आपकी जो इंग्लिश में है बहुत नॉर्मल स्पीड है, इससे ज़्यादा ही लोगों की स्पीड हो जाती है धीरे धीरे लिखते लिखते। और 25 वर्ड्स पर मिनट जो आपकी हिंदी में स्पीड है, ये भी बहुत ही नॉर्मल स्पीड आपको दी गई है। तो इतनी स्पीड के बाद आपको गलती की गुंजाइश वहाँ पे नहीं बनती है। तो थोड़ा बहुत इस हिसाब से प्रैक्टिस करिएगा। मैंने बता दिया कि स्ट्रोक्स कितने टाइप करने हैं, 10 मिनट में 1600, 320 वर्ड। आप 16 शब्दों से ज़्यादा, यानी कि 16 पंचे 80, 1600 में 80 डिप्रेशन से ज़्यादा गलती नहीं कर सकते, या 16 शब्दों जितनी गलती आप उनसे ज़्यादा नहीं कर सकते, नहीं तो आप फेल हो जाएंगे। ठीक है, और उसी प्रकार हिंदी में भी आपको यही चीज़ ध्यान रखना है। हिंदी वाले बच्चे एक बार हिंदी से 8वीं और 9वीं नोटिस पढ़ लेंगे, और यही मुझे आपको बताना था। कृति देव मंगल दोनों फॉन्ट रहने वाले हैं वहाँ पे, और लेवल 2 में, लेवल 3 में, लेवल 2 और लेवल 5 में जो 3-3 पोस्ट मैंने बताई, केवल 6 पोस्ट के लिए टाइपिंग टेस्ट आपको देना पड़ेगा। क्लियर है? चलिए, तो उम्मीद करता हूँ क्लियर है। आप बताइए कमेंट सेक्शन में वीडियो कैसा लगा, और टाइपिंग टेस्ट अपने एग्जाम के बाद आप करिएगा। आप बताइए आप कौन कौन सा लेवल क्लियर कर रखे हैं, क्या आप टाइपिंग टेस्ट देने जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं, सारी चीज़ें कमेंट करके बताइएगा। शेयर करिएगा वीडियो को, लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिए अगर नए हैं इस चैनल पे तो, है ना। और टेक केयर, बाय बाय। मॉक टेस्ट जरूर ऑली बोर्ड का प्रेफर करिए सौरभ कोड इस्तेमाल करके। ठीक है, तो कोड इस्तेमाल करिए सौरभ, सबसे ज़्यादा अगर डिस्काउंट कहीं पे मिलेगा तो वो सौरभ कोड पे मिलेगा मॉक टेस्ट परचेज करने के लिए। ठीक है, तो आप मॉक टेस्ट ऑली बोर्ड का जरूर प्रेफर करिए और अपनी प्रिपरेशन शानदार बनाइए। टेक केयर, बाय बाय।